आज के इस वीडियो में हम एक टेलीविस्टा कंपनी की टीवी को रिपेयर करने वाले हैं। हालांकि इसको हमने कुछ दिन पहले रिपेयर किया था, कई महीने हो गए। तो आइए आप देखते हैं इसमें क्या समस्या है। तो ऐसे मैंने पावर लगाया था अभी कुछ देर पहले। तो इसमें पहले तो पावर चली गई, सीरीज बल्ब ऑन हुआ अपना पूरा, लेकिन धीमे धीमे डाउन हुआ और ब्लिंकिंग के साथ, और लास्ट में थोड़ा थोड़ा ब्लिंक कर रहा है। तो इसमें ये समस्या आ रही है, इसका मतलब कि इसमें कुछ शॉर्ट कर रहा है। तो चलिए देखते हैं आखिर क्या शॉर्ट कर रहा है। तो उससे पहले आप अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल का जो कि सब्सक्राइब बटन तोड़ दीजिए। तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उसके साथ स्कैम करो या फिर महफिल जमाओ, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूं, मुझे सो आप कर सकते हैं तो कर दीजिए, क्योंकि हम इसी तरह के नए नए वीडियो आपके लिए लाते रहते हैं और कुछ ना कुछ आपको सिखाते रहते हैं। ठीक है, तो आपका कोई सवाल हो तो कमेंट कर दीजिए। ठीक है, चलिए हम इसको सही करते हैं और सबसे पहले आपको समस्या दिखा देते हैं, आखिर समस्या कहाँ से है और कैसे है। ठीक है, तो ये हमने लगाया इसको पावर सीरीज वाला बोर्ड में लगाया। तो ये देखिए उसी तरह कंडीशन से पहले तो सीरीज बल्ब जला इसका, और ये प्लग नहीं है इसलिए इस तरह से, और लास्ट में बिल्कुल ब्लिंकिंग पोजीशन पे है, ख़त्म हो गया। इसमें से तो नहीं मालूम हो रहा, अगर 100 वाट का होता तो ब्लिंकिंग कर हल्का हल्का कर रहा है दोस्तों, बहुत हल्का हल्का। और अंदर से इसमें से टिक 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 की आवाज़ आ रही है। अगर यही 100 वाट का सीरीज बल्ब होता तो मालूम हो जाता अभी। तो ये टीवी रही, ठीक है, टेलीविस्टा। ठीक है, चलिए इसको ओपन करते हैं और फिर देखते हैं। हालांकि गर्मी का मौसम है तो टीवी गर्म होगी, तो गर्म होने से ऑटोमेटिक या ट्रांजिस्टर शॉर्ट होंगे जो कुछ टीवियाँ हैं उनके। हालांकि ब्रांडेड वाले बचे रहेंगे अभी तक, क्योंकि उनका हीटिंग काफ़ी अच्छा लेके चल जाता है। तो इनको खोल के देखते हैं आखिर क्या हाल चाल है। तो अब गर्मी के समय में दोस्तों आप अगर अपना टीवी कुछ देर बंद रख सकें तो रख दीजिए। जैसे 2-4 घंटे चल रहा है एक मूवी देखिए तो 5-10 मिनट उसको रेस्ट दीजिए। लगातार चलाएंगे सुबह से शाम, शाम से दोपहर, तो सब मतलब शाम से सुबह 24 घंटे, तो दिक्कत करेगा दोस्तों। और फिर आपको हमारी याद आएगी और इसी तरह हम लेक्चर देने आपके सामने आ जाएंगे। तो आएंगे तो कुछ ना कुछ सिखा के जाएंगे दोस्तों। ठीक है, तो इसको हमने ओपन कर लिया है। इसकी धूल से मालूम हो जाएगा आखिर ये टीवी कितने दिनों पहले बनी है। ज़्यादा धूल तो नहीं है इसमें फ़िलहाल, मतलब हो सकता है कस्टमर के यहाँ सफाई भी हो। हाँ देखिए मिल गई समस्या, और इसके लिए क्या ही बोलें हम कि मुझे लगता है कि अब कस्टमर का वेट करना पड़ेगा हमको, क्योंकि दोस्तों ये फॉल्ट ही ऐसी है कि ये हालत क्या मतलब खर्चा ज़्यादा है। ये देखिए गर्मी से आउटपुट ट्रांजिस्टर शॉर्ट होने को क्या कहें, एसटी फट गई है, मतलब फूल के देखिए गुब्बारे की तरह मोटी हो चुकी है। तो हालांकि इस वीडियो का पार्ट 2 अब बनेगा, क्योंकि देखिए बिल्कुल सट चुका है इसके यहाँ इस कॉइल से। देखिए ये जो अपना लगा हुआ है, तो इससे बिल्कुल ये टच कर चुका है, इसका मतलब ये एसटी बिल्कुल ही ख़त्म है। ठीक है, इतना क्लोज लुक मैं आपको दिखाने का प्रयास कर रहा हूँ। अब इसके लिए हमें कस्टमर से ही पूछना पड़ेगा, क्योंकि ये गुब्बारे की तरह बिल्कुल ही फूल चुकी है। और आजकल की दोस्तों एसटी इतनी ख़राब आ रही है कि क्या बताया जाए, बहुत ही ज़्यादा ख़राब दोस्तों। मैं तो इससे परेशान हो चुका हूँ। नई डाल रहे हैं तो कंप्लेन, और पुरानी लाए तो लाए कहाँ से। समस्या जितनी किट थी मैंने तो उसमें से निकाल कर डाल दी है। और ये 1010A होगी अपनी एसटी, क्योंकि अधिकतर का यही वाली नंबर जो है 1010A और 4014 जो है कि दोनों सेम है। यही नंबर जो है काफ़ी दिक्कत में और काफ़ी डिस्टर्ब कर रहा है। ये अधिकतर यूज होती है ना दोस्तों, इसलिए। तो ठीक है, इसका भी कुछ ना कुछ इलाज देखना पड़ेगा। और इसको अभी कस्टमर आते हैं कि खर्चा तो लंबा गया है, कुछ ज़्यादा नहीं, तो पूछना ज़रूरी है दोस्तों। देखिए ठीक है, तो अभी ये वीडियो इतना ही अपलोड होगा, बाकी पूछने के बाद अगर उन्होंने बनवाया तो इसको हम पार्ट 2 बना के आपको अपलोड कर देंगे। ठीक है, तो मिलेंगे नए वीडियो में, हो सकता है इसी टॉपिक के साथ या कोई और टॉपिक के साथ। ठीक है, तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, धन्यवाद। कुछ जानकारी मिली हो तो चैनल को लाइक और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। ठीक है, बाकी फिर से मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में।